तो प्यारे पाकिस्तानियों, बात हो खाने की, मैं पीछे रह जाऊँ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो बस यही सोचते हुए आज मैंने मून मार्केट जाकर मून भाई का स्पेशल तंदूरी चिकन ट्राई करने का फैसला कर लिया। मैं बगैर कुछ सोचे समझे यहाँ जा पहुंची और जाते साथ ही तंदूरी चिकन ऑर्डर कर दिया। एक के साथ बटर और एक के साथ चीज़ नान कराया और थोड़ी ही देर बाद मुझे सारा प्रोसेस देखने को मिला। आई कांट टेल यू पीपल के सारा प्रोसेस कितना माउथ वाटरिंग था। और इस सारे प्रोसेस को देखने के बाद मेरा हाल एक भूखी बिल्ली जैसा था जिसको ये चिकन चाहिए ही था। ये सब कुछ चल ही रहा था कि मैंने इनके चीज़ नान का चीज़ पुल देख लिया, जिसको देखने के बाद मेरा खुद को रोकना और मुश्किल हो गया। बट आफ्टर ऑल सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। तो मैंने सब्र किया और थोड़ी ही देर बाद मुझे मेरा सब्र का फल यानी दोनों प्लेटर्स सर्व कर दिए गए। मैंने बारी बारी इन दोनों प्लेटर्स को ट्राई किया, बट फ्रॉम माई साइड चीज़ नान बहुत ज़्यादा हाईली रिकमेंडेड है, क्योंकि वो इस चिकन और इस चटनी के साथ एक बहुत अच्छा टच दे रहा था। लाइक एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन था जो मैंने अपनी ज़िंदगी में आज से पहले कभी ट्राई नहीं किया। मेरी तरफ से ये अगेन हाईली रिकमेंडेड है। बटर नान भी अच्छा था, लेकिन अगर आप कभी भी यहाँ जाएँ तो चीज़ नान ज़रूर ट्राई करें। इन दोनों प्लेटर की प्राइस इंक्लूडिंग ड्रिंक्स 1270 थी और जो क्वांटिटी के हिसाब से बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल थी। इसकी लोकेशन अल फैसल टाउन मून मार्केट है, जो कि आपको आराम से गूगल मैप्स में मिल जाएगी। आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।